પોરબંદરમાં વર્ષોથી વસતા બંગાળી પરિવારો દ્વારા વસંત પંચમીની ઉજવણી કરવામાં આવી રહી છે જેમાં બે દિવસીય સરસ્વતી પૂજનનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે આ કાર્યક્રમમાં મોટી સંખ્યામાં સમાજના લોકો જોડાયા હતા સામાન્ય રીતે બંગાળી સમાજનું નામ આવે એટલે તેનો સૌથી મોટો તહેવાર દુર્ગા પૂજા યાદ આવે પરંતુ માં દુર્ગાની સાથે સાથે બંગાળી સમાજમાં સરસ્વતી માતાની પણ એટલી જ આરાધના કરાય છે વસંત પંચમીનો તહેવાર પોરબંદર ખાતે બંગાળી સમાજ દ્વારા ભવ્ય રીતે ઉજવવામાં આવે છે આ ઉજવણી બે દિવસ કરવામાં આવે છે અને બીજા દિવસની સાંજે મા સરસ્વતીની પ્રતિમાનું સમુદ્રમાં વિસર્જન પણ કરવામાં આવે છે આ વર્ષે પણ પોરબંદર ખાતે વસતા બંગાળી સમાજ દ્વારા વસંત પંચમીની બે દિવસીય ઉજવણીનો પ્રારંભ કરાયો છે

ખોડિયાર માતાજીના મંદિર ખાતે વિધિવત રીતે મા સરસ્વતીની મૂર્તિની સ્થાપના કરવામાં આવી હતી ત્યારબાદ માતાજીનો ભોગ આરતી અને હવન સહિતના ધાર્મિક આયોજનો કરવામાં આવ્યા હતા જેમાં સરસ્વતીની પ્રતિમાની પૂજા અર્ચના કર્યા બાદ પ્રસાદી ઉપરાંત વિવિધ પુસ્તકો પણ ધરવામાં આવ્યા હતા ઉપરાંત સાંજે વિવિધ સાંસ્કૃતિક કાર્યક્રમોનું આયોજન પણ કરવામાં આવ્યું છે નમસ્કાર મેં બેંગોલી કલ્ચરલ કમિટી તરફ આપ સભી કા सरस्वती पूजा में बसंत पंचमी में, में सबका आदर करती हूँ सबको वेलकम करती हूँ मैं मिताली दास कल्चरल कमेटी की मेम्बर हम यहाँ पे कुड़ियार मंदिर में सरस्वती पूजा कर रहे हैं माँ सरस्वती के पूजन अर्चन होगा और साथ ही साथ हवन भी है और हम सब बंगाली परिवार सब मिलके बंगाली उड़ीसा औरि, के बिहार के हम सब मिलके बहुत ही आनंद उत्साह के साथ पूजा करते हैं आज के दिन का, क्या खास करके है। हाँ, आज के दिन का ये महत्व है आज सरस्वती माता की पूजा होती है और खास करके जो पढ़ने वाले बच्चे विद्या की देवी है पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके जैसे कि छोटे छोटे बच्चे हैं उनका हाथे खोड़ी होता है उनको आज लिखना सिखाया जाता है बंगाली में अ सिखाया जाता है हिंदी में आ, आ, और इंग्लिश में बी सी डी भी, भी सिखाया जाता है माता के यहाँ पे बैठ के बच्चे पढ़ना सीखते हैं फिर उसके बाद उनका विद्यालय में प्रवेश होता है मैं के के पाल पोरबंदर से बोल रहा हूँ आज दूसरा फेबरुरी है बसंत पंचमी का दिन है आज का दिन हम हिंदुओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है क्योंकि आज के दिन विद्या के अधिष्ठात्री देवी सरस्वती माता जी की पूजा की जाती है और उनसे हम आशीर्वाद प्राप्त करते हैं जिससे कि हमारे अंदर विद्या ज्ञान बुद्धि बढ़े हमारे परिवार में बच्चे पढ़े लिखे होशियार विद्वान बने और हम यहाँ पोरबंदर में पिछले पच्चीस सालों से लगभग पच्चीस से तीस परिवार स्थायी रूप से बस गए हैं हम हर साल सरस्वती माता जी की पूजा करते हैं साथ में मिलकर के एक साथ उत्सव त्यौहार मनाते हैं कलकत्ता से तीन हजार किलोमीटर दूर हम लोग यहाँ बैठ करके के जो बंगाल की संस्कृति है उसे आज भी हम जारी रखे हुए हैं ये संस्कृति यद्यपि गुजरात में थोड़ा कम है लेकिन गुजरात छोड़ करके अन्य प्रांतों में इस पूजा की बहुत ज़्यादा महत्व है क्योंकि सरस्वती पूजा खास करके स्कूल कॉलेजों के प्रतिष्ठानों में अन्य संस्थाओं में की जाती है जिससे कि बच्चों के अंदर अच्छी बुद्धि आए पवित्र बुद्धि आए शास्त्र में कहा गया है कि देवान स्वस्थि इंद्र बिद्ध न पुषा विश्व देवा स्वस्थिस्ताक्षर और इष्ट नेमी स्वच्छ न बृहस्पति रू अर्थात हम सबके अंदर कल्याण करी पवित्र बुद्धि आए इस पवित्र बुद्धि की कामना करने के लिए सरस्वती मा, माता जी की पूजा की जाती है सुबह पुष्पांजलि होती है सभी माताएं बहनें सभी परिवार के लोग मिलकर के सरस्वती माता जी की पूजा करते हैं पुष्पांजलि देते हैं और सभी एक साथ मिलकर के त्यौहार मनाते हैं दो दिन का त्यौहार होता है हम सब आपस में मिल करके खूब ही खुशी और उत्साह के साथ इस पर्व को मनाते हैं तो बंगाल यहाँ से हम बंगाल वालों को संदेश देना चाहते हैं कि हम इतने दूर रह करके भी हम बंगाल की संस्कृति को जो है बनाए रखे हुए हैं तो आप सभी को हमारी ओर से हमारे पूजा कमेटी की ओर से खूब खूब धन्यवाद खूब खूब आशीर्वाद सरस्वती माताजी की कृपा सबके ऊपर बरसते रहे आप पूरा पूरे बरस अच्छी तरह से बीते सब लोग सुख समृद्धि को प्राप्त करें स्वस्थ स्वस्थता को प्राप्त करें सबको खूब खूब धन्यवाद ओम बंगाड़ी आगे वो जानवत कि वसंत पंचमी ने ज्ञान पंचमी पंच पंच कहवा दिवसे पार्टी में ओम लखी अभ्यास की शुरुआत करता हो તે પરંપરા પણ નિભાવવામાં આવી હતી અને ભૂદેવના હાથે બાળકોને પાર્ટીમાં ઓમ લખાવી વિદ્યા નો પ્રારંભ કરાયો હતો નિપુલ પોપટ ગુજરાત ન્યૂઝ પોરબંદર